अगर किसी की खांसी ना जाती हो तो 2 सेब लें, उनके छिलके उतार लें, फिर 1.5 कप पानी में वो छिलके खूब पकाएं। जब आधा कप रह जाए तो उसमें 1 चम्मच शहद मिक्स कर लें। उसको 3 दिन इस्तेमाल करें, रोज़ाना के 2 चम्मच। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल खांसी का जड़ से खात्मा हो जाएगा।